नमस्कार दोस्तों, बिहारी किचन में आपका स्वागत है। तो आज हम ऑरेंज का कैंडी बनाने जा रहे हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और बनाते हैं ऑरेंज जिंजर हनी ड्रॉप्स। तो ऑरेंज को हमने काट लिया है और इसके रस को हम यहाँ पे एक कटोरी में ले रहे हैं। जिंजर अदरक जो है उसको हम ग्रेट कर लेंगे। सर्दियों में अदरक बहुत ही फ़ायदेमंद होता है और इसे हम बना रहे हैं अपने छोटे छोटे बच्चे जो है सर्दी जुकाम से जो जूझ रहे हैं उनके लिए। तो ये चीनी ले रहे हैं हम यहाँ पे। आपको जितना बनाना हो उस हिसाब से आप क्वांटिटी चीनी का बढ़ा और घटा सकते हैं। हम लगभग 100 ग्राम चीनी का बना रहे हैं, ज़्यादा नहीं बना रहे हैं। 100 ग्राम चीनी हो गया और ये रस इसमें हम डाल दिए ऑरेंज का, और अदरक का रस भी निकाल के हम यहाँ पे डाल दिए। सभी को अच्छे से हम मेल्ट करेंगे और गैस का फ्लेम एकदम लो होना चाहिए, ज़्यादा नहीं होना चाहिए वरना ये जल जाएगा। बहुत ही आसान रेसिपी है। तो सर्दियों में अक्सर बच्चे खांसते हैं, बड़े भी खांसते हैं, तो उनके लिए ये बहुत ही स्वास्थ्यवर्धक कैंडी है। बस 2 मिनट में देखिए बन के तैयार है। हल्दी दे दिए और थोड़ा हनी हो गया और गोल मरीच पाउडर का भी इस्तेमाल हमने यहाँ पे किया है। ये देखिए बन के तैयार है। और गैस को हम बंद कर दिए, हल्का सा तेल लगा के, और इस पर हम इस कैंडी को बस ड्रॉप के जैसा गिराते जाएंगे। बच्चे बहुत ही चटकारे लेके खाएंगे। देखिए कैंडी तैयार है बन के। 2 से 3 मिनट में ये टाइट हो जाता है, एकदम क्रंची, बहुत ही स्वादिष्ट। कैंडी खिलाइए और खांसी को दूर भगाइए। और हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन के बटन को दबाना नहीं भूलिएगा। इस तरह से आप स्टोर करके भी रख सकते हैं। खांसी जुकाम को दूर भगाइए और अपने होममेड रेमेडी से बच्चों का स्वागत कीजिए और बच्चे भी खुश, आप भी खुश। हेल्दी एंड टेस्टी रेसिपी।